5 मिनट के अंदर अंदर इन मजदूरों की किस्मत पलट गई। तो ये कुछ ही पलों में गरीब से करोड़ों के मालिक हो गए। गाइस, मजदूरों ने देखा कि कोई लावारिश तिजोरी को तालाब में डाल गया है, तो इन्होंने इसे तालाब से निकालने का फैसला किया। पर तिजोरी पर ताला था और जब इसे कैसे न कैसे तोड़ा गया तो इसके होश ही सहम गए। तिजोरी में कुछ पैसे, एक और बड़ा सा बक्सा और लाखों के सोने के बिस्किट पड़े थे। और जब छोटे वाले बक्से को भी खोला गया तो बक्सा पैसों से भरा हुआ था। पर अभी तो असली खुशी तो इनका बेसब्री से इंतजार कर रही थी। और जब इन्होंने आखिरी लॉकर तोड़ा तो ये अपने होश नहीं संभाल पाए। पर ये देखने से पहले एक लड़की इंस्टाग्राम पर नाच रही थी तो आपने फट से लाइक किया। पर एक पिता पसीनों से लथपथ आपके पेट के लिए मजदूरी कर रहा था, पर आप उसी पिता के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब भी नहीं कर पाए। और जो उस बेचारे पिता के लिए इतना सब कुछ भी नहीं कर सकते, वो कृपया वीडियो से दूरी बनाए रखें। साथ ही अपने पापा का प्यारा सा नाम जरूर कमेंट कर दें। आखिरी लॉकर में भी लाखों पैसे और खजाने के रास्ते की सीढ़ियां मिलती।